हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको हल्दी वाली चाय बताऊंगी। जब हमारा गला ख़राब हो जाता है, दुखन होती है या गले में कांटे से खड़े हैं तो आप ये वाली चाय बना के पिएं। बहुत फ़ायदेमंद है। अब मैं बता देती हूँ फटाफट कैसे बनेगी। मैंने 1 मग पानी लिया है और आधा 2 चुटकी के लगभग मेरी ये सेंधा नमक है और ये हल्दी है मेरी। इसको हल्दी को कद्दूकस करके डालूँगी। अब मैं सबसे पहले चायदान रख लेती हूँ गैस पर और ये मैं 1 मग पानी डाल दूँगी फटाफट। किट्टू, अब मैं ये हल्दी डाल दूँगी कद्दूकस करी हुई। जैसे ये अच्छे से पक जाएगी, आपको कम से कम ये 3 मिनट पकानी है। और ये मैं नमक भी डाल दूँगी। जैसे अच्छे से उबाल आ जाएगा फिर हमको छान के पीएंगे। अब ये मेरे 3 मिनट हो चुके हैं, मैंने पका लिया। मैं इसे छान दूँगी, फिर छानने के बाद आपको दिखाऊँगी। देखिए फ्रेंड, मैंने अब ये छान लिया है। अब ये पीने के लिए तैयार है। और मैं बता दूं, जो मैंने आपको हल्दी दिखाई थी उसकी आधी भाग डाला था मैंने। और अब ये पीने के लिए एकदम रेडी है मेरी हल्दी वाली चाय। स्वस्थ रहिए, एंजॉय करिए। थैंक यू, बाय बाय फ्रेंड। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।